अरे पापा, आप ये क्या कर रहे हो? ये कछुआ वाली पेंटिंग क्यों काट रहे हो? आपको पता नहीं है, कल सुबह है, स्कूल में पेंटिंग कंपटीशन है। अगर आपने कछुआ वाली पेंटिंग को काटना बंद नहीं किया तो मैं मम्मी को बता दूंगी और वो तुम्हारी खूब धुलाई करेंगे। अरे अरे गुड़िया रुको, मैं तुम्हारी पेंटिंग को काट ही रहा हूँ। मैं तो कछुआ वाली पेंटिंग का एक्स्ट्रा पार्ट को हटा रहा हूँ, जिससे तुम्हारा कछुआ वाली पेंटिंग बहुत सुंदर दिखे और तुम कंपटीशन में पहले नंबर पर आ जाओ। अरे मेरे प्यारे पापा, मैं तो आपको गलत समझ रही थी, लेकिन आप तो बहुत अच्छे हो। आप दिन रात मेहनत करते हो, लेकिन आपको कोई सपोर्ट नहीं करता। ये बच्चे नाचने वाले लड़कियों को ही लाइक सब्सक्राइब सपोर्ट करते हैं। अरे गुड़िया तुम चुप हो जाओ, ये लोग मेहनती लोगों को लाइक सब्सक्राइब करते हैं। अरे पापा, सच में बच्चों ने लाइक सब्सक्राइब कर दिया? अरे पापा, आपने तो पेंटिंग को बहुत सुंदर बना दिया। अब तो मैं कंपटीशन जीत जाऊंगी।